चल वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज ये सीन आप लोगों से बड़े अच्छे से वादा किया हुआ था कि हम शिप में सफर करेंगे। बैक साइड पे आपको शिप नजर आ रहा होगा, इसमें जाना है ठीक है। 30 घंटे कह रहा हूँ, 30 मिनट का सफर है ठीक है। देखते क्या बनता है क्या नहीं। 4 यूरो 65 की, 4-5 यूरो की तकरीबन टिकट है ठीक है। आधा घंटा सफर, रास्ते में आपको दिखाते हैं क्या सीन। अभी अंदर जाके टिकट वगैरह मिलेगी ठीक है ना। अंदर चलते हैं, 15 मिनट में चलने वाला है तो अंदर चलते हैं, फिर अंदर जाके मुलाकात होती है। आपको दिखाता हूँ क्या सीन अंदर क्या नहीं है। मैं भी पहली दफा ही जा रहा हूँ, कोई एक्सपीरियंस नहीं है। चलो आ जाओ, लेट्स गो। लो भाई बोर्डिंग शुरू हो गई है, वाम जा रही है। जी जा रहे हैं जी ऊपर वाली साइड पे। चलेगी तो पता लगेगा। ओके माय ब्रो। ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਲੱਗ ਰਹੀ, ਇਹਦਾ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬੈਠਾ ਨਾ, ਇਸ ਵਾਰ ਤੇ ਬੈਠਾ ਰਹਾ। ਹਮ ਹਮ ਕਾ ਪੰਜਵਾ ਗੇਅਰ ਪਾਏ, ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਸਤਾਦ ਜੀ। ਪਾਏਗਾ ਜੇ ਤਰਾ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ। ਉਹ ਦੇਖੋ ਕੈਪਟਨ ਜੀ, ਹਲੇ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਲਿੱਤੀ, ਟਿਕਟ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਰਹੀ ਆ, ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਉੱਪਰ ਹੀ ਆਏਗਾ, ਪਰ ਆ ਦੇਖੋ। वैसे दुआ पढ़ी बैरी जहाज बहुत नहीं आती। बिस्मिल्लाह मजरिहा व मुरसाहा इन रब्बी लगफूर रहीम, ये दुआ है भाई छोटी सी। वाह कल को वहाँ पे वो ऊपर बिल्कुल खाली है। हम जा रहे हैं आगे वाले हिस्से पे, पर मजा नहीं सी आ रहा ना, तो हवा नहीं सी लग रही। अच्छा यहाँ पे माहौल है, यही पे कह रहा था कि नीचे आते हैं एंजॉय करते हुए शाम। रिलैक्स हो आज, सोचे कल छुट्टी है स्कूल है मुझे भाई। इजी बोल, मतलब टेंशन नहीं होती काम पे यार, इधर कोई ऐप नहीं पता स्कूल से वीडियो बना। अच्छा जी, तो छोटे छोटे होंगे कहना अब्बा जी झूले तो चल बह जा, तो तेन झूला दवा है
अल्लाह की कुदरत है जी, मां प्यो की दुआ ना। सारा सामान स्कूल आता है ना बाइक के मुद्दे में, तो आगे भी जैसे पूरे यूरोप से या यूएसए से कैनेडा से सारा ये पोर्ट वाले शिप्स लगे हुए हैं, तो वो उधर जा रहा है। शिप होएगा वो तो भी 5 करोड़ पाकिस्तानी, 5 करोड़ का, हाँ 5 लाख यूरो तकरीबन। महंगा यार हैवी शिप है गया। कुदरत है ना जी अल्लाह पाक की, हाँ जी इंसान निकलता फिरदा दौड़ता हवा जरा हाँ जी माहौल बन जाता है। ਔਰਚਰ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਾ ਕਿੱਥੇ ਦਾ ਟੂਰ ਹੈਗਾ? ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਿਟੀ ਘੁੰਮਦੇ ਜਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਖਾਣਾ ਸਾਨਾ ਕੋਈ ਕਬਾਬ ਸ਼ਬਾਬ ਖਾ ਲੇਂਗੇ। ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਵਾਪਸੀ ਇੱਥੇ ਆ ਖਾਵਾਂਗੇ ਟ੍ਰਿਸਟੇ। ਕਿਉਂ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਸੀਨ ਬਣਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ। ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਭਾਈ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸ਼ਿਫਟ 'ਚ, ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਜੇਕਰ ਅੱਛਾ ਹੋਇਆ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਬਾਦਲ ਬਣੇ ਹੋਏ ਬਾਦਲ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਬਿਹਮਦਿਹੀ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਲਅਜ਼ੀਮ। ਵੈਸੇ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨ ਹੈ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਵਾ ਰਿਹਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਦੁਆਵਾਂ ਸ਼ੁਆਵਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੋ, ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਤੇ ਡੁੱਬ ਨਾ ਜਾਈਏ। ਬਟ ਇਹ ਪੋਰਟ ਹੈਗਾ ਨਾ ਬਹੁਤ ਸਟ੍ਰੈਸਡ, ਇਹੀ ਸਾਡੀ ਤਰੱਕੀ ਹੋਣੀ ਸੀ। ਗਵਾਦਰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਜਿਹੜਾ ਪੋਰਟ ਬਣ ਰਿਹਾ ਸੀ ਬੰਦਰਗਾਹ, ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਸੀ, ਮਾਹੌਲ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਫਿਰਨਾ ਟੁਰਨਾ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਬਟ ਉਹ ਬੇੜੇ ਲੈ ਗਏ। ਵੈਸੇ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨ ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ, ਮੁੰਡਾ ਹੈਗਾ ਸੀ ਕਿਤੇ ਐਵੇਂ ਨਾ ਸ਼ਿਪ 'ਤੇ ਬੈਠ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਦੇਖਿਆ ਜੀ ਉਸਕੀ ਵੀਡੀਓ ਹਾਂ ਟਿਕਟੋਕ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਗਈ ਜੀ, ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਵੈਸੇ ਹਮ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਪਹਾੜੋਂ ਕੇ ਉੱਪਰ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਕੇ ਕੈਨੇਡਾ ਮੇਂ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜੀ। ਵੈਸੇ ਝੂਠ ਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਪੈਰ, ਵੈਸੇ ਜਾ ਤਾਂ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਬਾਂਧੇ ਹੋਏ ਜੋ ਪਾਰਕਿੰਗ ਲਗਾਤੇ ਹੈ ਨਾ ਰੱਸੀ, ਇਹ ਰੱਸੀਆਂ ਉਧਰ ਫਿਰ ਉਸ ਕੇ ਸਾਥ ਬਾਂਧਤੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਸ਼ਿਪ ਮੂਵ ਨਾ ਹੋ। ਬੜਾ VIP ਸ਼ਿਪ ਹੈ ਯਾਰ ਕਸਮ ਸੇ, ਸੀਟੇ ਲੈਦਰ ਕੀ ਸੀਟਸ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਉੱਪਰ ਡਰਾਈਵ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਡਰਾਈਵ ਕਹਤੇ ਹੈ ਪਾਇਲਟ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਿਪ ਕਾ, ਸ਼ਿਪ ਕਾ ਪਾਇਲਟ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਡਰਾਈਵਰ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਮੈਂਟਸ ਮੇਂ ਬਤਾ ਰਹਾ। ਚਲੋ ਆ ਗਿਆ ਬਸ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਤਕਰੀਬਨ ਕਿਨਾਰੇ ਲੱਗ ਹੀ ਗਏ ਹਾਂ, ਉਹ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਤਕਰੀਬਨ, ਹਵਾ ਸਾ ਫੁੱਲ ਪੈ ਰੋਮੈਂਟਿਕ ਮੂਡ 'ਚ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਗਰੁੱਪ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਸੂਰਜ ਵੀ ਗਰੁੱਪ ਆ ਗਏ ਹਮ ਤਕਰੀਬਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸ਼ਿਪ ਕਿਨਾਰੇ ਪੇ, ਇੰਜਨ ਇਸਨੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਆ, ਆਰਾਮ ਆਰਾਮ ਸੇ ਜਾਏਗਾ ਆਪ, ਇਹ ਰੱਸੀਆਂ ਉਧਰ ਦੇਂਗੇ ਉਹ ਉਧਰ ਬਾਂਧੇਂਗੇ, ਉਹ ਦੇਖਣਾ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆ ਜਾਏਗਾ ਵੀ, ਇਹ ਇੱਧਰ ਲੱਗਣੀ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ, ਇਹ ਰੱਸੀ ਉਧਰ ਫੈਂਕੇਗਾ ਔਰ ਇਸੇ ਬਾਂਧੇਂਗੇ। ਲੱਗ ਗਈ ਪਾਰਕਿੰਗ, ਸ਼ਿਪਸ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਇੱਧਰ, ਸ਼ਿਪਸ ਹੀ ਸ਼ਿਪਸ ਲੱਗੀ ਯਾਰ, ਰੱਸੀ ਪਕੜ ਲਈ ਉਹ ਉਧਰ ਕੁੰਡੇ ਪੇ ਬਾਂਧ ਤਾਂ ਕਿ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਨਿਕਲ ਜੇ ਬਾਹਰ ਕਸ਼ਤੀ। ਪਬਲਿਕ ਆ ਮਿੱਧਰ ਫਿਸ਼ਿੰਗ ਕਰਨ ਆਏ ਦੇ, ਉਹ ਪਾਣੀ ਕਿੰਨਾ ਚੜੇ ਹੋਏ ਅੱਜ, ਉਸੇ ਨਾ ਮਜ਼ੀ ਥੱਲੇ ਪਾਣੀ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਉਸ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨੀਚੇ ਪਾਣੀ ਥਾ, ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਨਾਰੇ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਆ ਰਹਾ, ਵਹਾਂ ਪੇ ਫਿਸ਼ਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਵਹਾਂ ਪੇ ਫਿਸ਼ਿੰਗ ਕਰਨ ਆਏ ਜਾਂ 5-6 ਮੱਛਲੀਆਂ ਪਕੜੀ ਦੀ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਇੱਧਰ ਆਏ ਥੇ, ਹਾਂ ਮੱਛੀ ਰੁਕ ਰਹਾ ਅਬ ਉਤਰਦੇ ਆ, ਉਤਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਵਹਾਂ, ਆ ਜਾ ਚੱਲਦੇ ਆ ਜੀ, ਆ ਜਾ ਯਾਰ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ ਬਗੈਰ ਟਿਕਟ ਤੋਂ, ਮੈਂ ਵੀ ਇਹੀ ਸੋਚਿਆ ਥਾ ਕਿ ਸ਼ਿਪ, ਮੈਂ ਉਸਸੇ ਪੁੱਛਾ ਉੱਪਰ ਚੜ੍ਹਤੇ ਹੋਏ ਨਾ ਲੜਕੇ ਸੇ ਕਿ ਟਿਕਟ ਕਹਾਂ ਸੇ ਲੈਣੇ, ਉਹ ਕਹਤਾ ਉੱਪਰ ਹੀ ਮਿਲੇਗੀ ਆਪਕੋ, ਲਗਤਾ ਕੋਈ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਯਾ ਯੇ ਯਾ
फुद्दू नहीं लगा, कोई ना कोई सीन है एग्जिट होने के वक्त, शायद कोई हो सिस्टम एग्जिट और कितने ना समुंदर में जाना है। छो हो गई एग्जिट यार, कितने 8 9 यूरो बच गए हमारे, उसके अब हम खाएंगे उसका अब हम खाएंगे डोनर। ठीक है आजो, बड़ी खूबसूरत सिटी है, आपको सारा विजिट कराते हैं, खुद भी देखते हैं, पहली दफे यार एक्सपीरियंस करते हैं। आ जाओ लेट्स गो, सीधा चेक करो वैसे यार, यहाँ पे थोड़ा सुकून वाला माहौल है ना, वैसे ये थोड़ा सा इन्होंने बनाया हुआ है। आज कबाब उधर पिज्जा लेते हैं, फिर वापस आते हैं, आज चलते हैं, दूर है काफी, ये पास ही है पहुंचने वाले हैं बस जी। गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, ये सिर्फ आप बंदा प्रमोशन के लिए लाया हुआ है यार, पता क्या है, प्रमोशन नहीं है, मैं आपकी वीडियो देखता रहता हूं, बट ये है कि उस तरह से जिस तरह दूसरे यूट्यूबर एक वक्त में आके फुल हिट नहीं हो जाते, इस तरह आप बहुत वो जो है ना डिले हो रहा है इस काम में, टाइम आएगा तो फिर भी, हाँ फिर भी जो लोग वीडियो देखते हैं तो जो है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा काम से छुट्टी करके, ठीक है जी, अपना जो आराम का टाइम होता है उसको छोड़ के आप लोगों के लिए हम वीडियो शूट करते हैं ताकि आप लोग देखें और यहाँ के माहौल का जो एक्सपीरियंस है वो आपसे शेयर करते हैं। सही है जी, जो पाकिस्तान में हम पूरा लाइन पे हम क्रॉस करते हैं यहाँ पे, यही अगर चीज़ हम अपने पाकिस्तान में अपने वतन में रूल्स को फॉलो करें ना, तो यहाँ हम आके कर दें रूल फॉलो। हाँ कोई नहीं करता भाई, ये देखें यहाँ पे हमने जब क्रॉस करनी है, रोड क्रॉस करना है तो ये वाइट लाइंस लगी हुई हैं, सही है, यहाँ से हमने पैदल क्रॉस करना है, तो पाकिस्तान अन्नी पही हैगी है, रोज़ एक्सीडेंट होंगे है ने, इसी वजह से कि हम रूल्स फॉलो नहीं करते। तो प्लीज़ जितने भी पाकिस्तान हैं, जितने भी लोग देखते हैं, अपने वतन में अपने मुल्क में जो गवर्नमेंट के रूल्स होते हैं उनको प्लीज़ ज़रूर फॉलो किया करें। ये जी आ गए हैं जी तुर्क रेस्टोरेंट पे, ये ब्रो, हेलो ब्रो, हाउ आर यू, हेलो हाउ आर यू, गुड माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्हम्दुलिल्लाह गुड। ये जी तुर्कस रेस्टोरेंट है, ये इनकी डिशेज है पिज्ज़ा, 3-4 किस्म का पिज्ज़ा, इसमें कबाब भी है और जो है ना जी चिकन का भी है और भी शवरमा वगैरह। ये जी पिज्जा तैयार हो गया, फॉलो करो ट्रेन बस सीधा बिल्कुल एंड स्ट्रेट एंड एंड हाफ साहब को कुछ होए ना, हाफ साहब को मैंने वीडियो बनानी सिखा दे रही, और सब मिनट पर सीधा मोबाइल पकड़ लेते हैं भैया, मैंने कभी शूट नहीं ना की वीडियो आप लोगों के साथ, आता हूं कभी कभार, चलो कर लेता हूं। पिज्जा ले लिया, उधर जाके बैठ के खाते हैं समुंदर पे कहीं पे, अच्छे से सीन पे व्यू लेते हैं, खा पी के फिर देखते हैं क्या करना है, सेंटर है समुंदर का, बैठ के मजा आया, कैसा है, ओ बुकर पे बैठ रहा है, और सब पानी बिल्कुल साफ है, चेक करो पत्थर नजर रहे नीचे से, ये व्यू के लिए तो जलील हो गए जी यार, जो भी है ना पार्टनर होना चाहिए इन जगहों पे, कोई बच्चे नहीं भागती वो इधर इधर आ जाए, इधर ये वाली साइड, आयो जी बिस्मिल्लाह करो, सलाद नहीं पाया उन्हें से भैन जी यार, ये नॉर्मल जो पिज्जा ने बना के थे रेड ऑन दैट बीट गोइंग क्रेज। ओके गाइस अब जा रहे हैं हम वापस त्रेस्ता, वो सामने बस खड़ी हुई है 32 नंबर, 20 नंबर नहीं जा रहा भाई, 32 नहीं जाती, हाँ ठीक है 20 पे जाएंगे, ये 32 मेगा किसी और ट्रैक पे जाएगी, 5 मिनट पे जा रही है बस, अभी बजे 8:52 मिनट हुए बस आती है, फिर निकलते हैं बाहर, वेट करते हैं, इधर गर्मी है, बस बैठते हैं स्कूल से 10 मिनट वेट करते हैं निकलते का घर आ गया था, शर्ट वगैरह उतार दिया, अब वीडियो अपलोड करने लगा हूँ, फोल्डर में एडिटर को सेंड करने लगा हूँ, मुझे याद है मैंने तो एडिटिंग पार्ट बनाया नहीं, तो वीडियो यही थक थी, पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब कर देना, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह, टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर एवरीवन।